पूरा यूट्यूब संसान बना दूंगा। अरे ओ ये तो टट्टी है। अबे चूतिया, तू तो भोंडा लाने वाला, तू कब से मजदूरी शुरू कर दिया है? चलो कोई ना, फिर भी आगे देखते हैं क्या करता है भोसड़ी का। आगे बताना वरना नंगा कर दूंगा। अबे जोगिंदर तो चूतिया ही है, आगे माता ने नंगा कर तो ये क्या मतलब, तू नंगा होना चाहता है क्या? भोसड़ी के आजा। ये ले बवंडर। ये क्या है? अरे भाई लोग, ये तो चूतिया जोगिंदर पागल हो गया मुझे लग रहा है। देखिए भवंडा नहीं है तो बीड़ी पड़ा कोई उसे लगता है बाजू बाजू में उड़ा रहा है भोसड़ी। क्या मेरे को यही देखने का है क्या बाबू भैया?